दोस्तों जिस टूटी फूटी नाइफ को भी अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, कुछ ही देर के अंदर हम इसको रिस्टोर करके बनाने वाले हैं कुछ ऐसा। सो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। दोस्तों पहले तो हमने एक छोटी सी हैमर के जरिए इसके ऊपर जो भी रस्ट लगा था उसको उतारा है, जैसे कि आप वीडियो के अंदर देख ही पा रहे हैं। अब ये काफी सुंदर लग रही है। दोस्तों जब तक हम इसको रब करते हैं तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर से कर दें। देख ही सकते हैं बहुत ही अच्छे तरीके से रब हो चुकी है और ये काफी छोटी भी लग रही है। लेकिन अब हम बनाने वाले हैं इसके लिए हैंडल, जो कि काफी सुंदर और छोटा सा लग रहा है। तो अब हमने इसके अंदर डाल दी अपनी नाइफ ग्लू के जरिए, ताकि ये काफी मजबूत बन जाए और ये अब काफी सुंदर लग रही है। दोस्तों पहले ये क्या थी और अब ये क्या बन चुकी है। तो वीडियो को लाइक जरूर से कर दे अगर तुम्हें पसंद आई है तो।